हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मसावा द किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं क्रीम सैंडविच। एंड यस, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्रीम सैंडविच बनाने के लिए कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है, चलिए हम जान लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए क्रीम, ब्रेड, काली मिर्च, कटा हुआ प्याज, कटे हुए टमाटर, हरी मिर्च कटी हुई, नमक, बॉइल्ड कॉर्न्स एंड ऑयल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम इसका मिक्सचर बना लेते हैं। मिक्सचर बनाने के लिए जो भी हमने इंग्रेडिएंट्स लिए थे उसको क्रीम में मिक्स कर देना है। सबसे पहले हमें इसमें चॉप्ड अनियन चाहिए, टमाटर, कटे हुए टमाटर चाहिए, हरी मिर्च चाहिए, नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, बॉइल्ड कॉर्न्स डालने हैं हमें इसमें। लगभग 2 स्पून हमें कॉर्न्स डाल लेने हैं 2 सैंडविचेस के लिए। और लास्ट में हमें थोड़ी सी काली मिर्च डाल देनी है। अब हमें इसका पेस्ट बना लेना है अच्छे से। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। जो भी हमारे इंग्रेडिएंट्स है वो हमारे क्रीम में अच्छे से मिल जाए। आप देख सकते हैं हमारा जो मिक्सचर है वो एकदम रेडी हो चुका है। तो चलिए फिलिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक ब्रेड लेनी है। उसके ऊपर जो भी हमारा मिक्सचर हमने बनाया है वो इसके ऊपर लगा देना है हमें अच्छे से। दूसरी ब्रेड लेनी है, हमें इसके ऊपर लगा देनी है। इसी तरीके से हमें दूसरा भी सैंडविच तैयार कर लेना है। देखिए हमारी फिलिंग एकदम हो चुकी है। अब हम इसे अच्छे से ग्रिल कर लेते हैं। तो सैंडविच बनाने के लिए हमें सैंडविच मेकर चाहिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसको भी। सैंडविच मेकर में हमें हल्का सा ऑयल लगा लेना है। इसको हल्का सा गर्म हो जाना देना चाहिए। इसको हमें इसमें लगा देना है। थोड़ा सा जो ऑयल है हमें इसके ऊपर भी लगा देना है, ताकि जो हमारे सैंडविच हैं वो अच्छे से ग्रिल्ड हो, चिपके नहीं। चलिए हम इसे बंद कर देते हैं।
अराउंड 2 मिनट हो चुके हैं। चलिए अब हम इसे खोलते हैं, देखते हैं हमारे सैंडविचेस कैसे हैं। देखिए हमारे जो सैंडविच हैं वो अच्छे से ग्रिल्ड हो चुके हैं। हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए हमारे जो सैंडविच हैं वो एकदम रेडी हैं। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ या टमाटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। आई होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।